दोस्तों, आप लोग का स्वागत करता हूँ मेरे वीडियो में। मैं आज आपको बताऊंगा, देखिए सिंगल स्टैंड पर डीओ को कलटाने पर ऐसा आवाज़ आता है। सिर्फ देखिए ऐसा आवाज़ आ रहा है। ये सिर्फ छोटा सा सीधा करने पर नहीं आता है। देखिए सीधा करने पर नहीं आ रहा है, कलटाने पर आ रहा है। ऐसा कलटाने पर आ रहा है तो हम लोग इसे कैसे ठीक करें हम आपको बता दे रहे हैं। ठीक है, वीडियो को बने रहे। किस चीज़ का आवाज़ है ये देखिए, खोल के हम आपको बता दे रहे हैं। सिंगल स्टैंड पर ऐसा आवाज़ तो श्योर वही चीज़ आप करिएगा, हो जाएगा। बैंडेज का आवाज़ होता है, भीतर का बैंडेज होता है ना, उसका आवाज़ होता है। यहाँ पर लगा हुआ होता है ना बैंडेज, यहाँ पे ये बैंडेज होता है ना, ये बैंडेज देखिए कैसा पूरा लूज हो गया है। देखिए इसमें स्प्रिंग है, देखिए कैसा लूज हो गया है पूरा। नया कैसा होता है हम आपको बता दे रहे हैं। ये पूरा देखिए ये पूरा लूज हो गया है। नया देखिए, नया ऐसा रहता है। नया में ये स्प्रिंग पूरा काम कर रहा है। इसमें पूरा ये स्प्रिंग ये पूरा लूज हो जाने पर ये लूज देने से देखिए ये घुमाने पर ये है ना, तो ये फास्ट से ऊपर जाना चाहिए, लेकिन ऊपर नहीं जा रहा है, ये अटक जा रहा है। ये हम नया में दिखा दे रहे हैं आपको। घुमा के छोड़ेंगे तो सीधे ऊपर चल जाएगा, इसी वजह से हो रहा है। दोस्तों ये क्यों जल्दी जल्दी खराब हो जाता है हम आपको बताते रहे। देखिए अटक जा रहा है, ये जल्दी जल्दी क्यों खराब हो जाता है। इसका भीतर का ये स्प्रिंग होता है ना, ये स्प्रिंग इसका टेंशन जितना होता है ना, जितना वो खत्म हो जाता है, इसीलिए खराब हो जाता है। ये सिंगल स्टैंड पर अगर पलटेगा तो ऐसा हो जाएगा ना, तो आवाज़ आने लगेगा, ऐसा ही रह जाएगा। और नया में हम आपको दिखा दे रहे हैं। नया में ये होता है ना, नया में ये आपका ये एकदम देखिए एकदम फेंक दे रहा है, इतना जोकिंग में फेंक दे रहा है। ये सिंगल स्टैंड पर पलटेगा तो पर भी ये फेंक देगा। ये लेकिन ये सिंगल स्टैंड पे ऐसा पलटेगा ऐसा है कि ऐसा ही रह जाएगा ये, इसीलिए आवाज़ आ रहा था। ठीक है, ये डाल के हम आपको बता दे रहे हैं पूरा कंफर्म। डाल के आपका ये डालने पर आवाज़ नहीं आएगा। ये और ऐसा है तो इसका चेंज करने में हम लोग का एकदम अथी है, अच्छा होगा। चेंज करने पर एकदम हो जाएगा, ये रिपेयरिंग करने का नहीं मिलेगा। कोई बोलता है स्प्रिंग खोल के तनका के हो जाएगा, लेकिन वैसा रिपेयरिंग करने पर आपको बहुत फिर बाद में वैसा ही हो जाएगा आपका। कोई रिपेयरिंग करने पर कोई फ़ायदा नहीं है। तो हम बेटर होगा ये चेंज करने पर बेटर होगा। ये चेंज कर देंगे तो हम लोग का चलेगा 3-4 साल, तो ऐसे भी चल जाएगा। ठीक है दोस्तों, हम आपको डाल के दिखा रहे हैं। ये लूज हो जाएगा तो सिंगल स्टैंड पे ये दांती आके स्प्रिंग लूज हो जाएगा, तो ये दांती आके ये दांती में थोड़ा थोड़ा सटने लगता है, वही आवाज़ आता है। स्टार्ट करो। सिंगल देखिए दोस्तों, वो साउंड हट गया है सिंगल स्टैंड पर। अभी वो साउंड हट गया है। इसी तरह भी आप भी खोल के देख के आप भी बना सकते हैं। लो, धन्यवाद दोस्तों। लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करिएगा इसी तरह का वीडियो देखने के लिए, प्लीज़ दोस्तों।